हेलो दोस्तों, तो आज मैं आई हूँ अपने हस्बैंड के लिए लेदर की जैकेट लेने के लिए। मुझे बहुत टाइम से मन था उनको एक लेदर की जैकेट गिफ्ट करने का, तो वही भाई के साथ लेने आई थी। सर्दियों की वीडियो है, मैं अपलोड नहीं कर पाई थी। तो जिन भैया की शॉप में मैं आई हूँ, इनका खुद का भी यूट्यूब पे चैनल है, तो आप इनके चैनल पर जाके भी इनका कलेक्शन देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी यहाँ से जैकेट पसंद आती है तो आप मुझे कॉमेंट करना, मैं यहाँ का आपको एड्रेस दे दूँगी कॉमेंट में। और यहाँ से काफ़ी अच्छी आपको गॉड लेदर और कैमल लेदर, हर तरह के लेदर मिल जाएगा, और प्योर लेदर होता है और काफ़ी अच्छा होता है। मैंने यहाँ से एक जैकेट ले ली थी, और मेरे भाई भी अक्सर यहाँ से अपनी जैकेट लेते रहते हैं, और मुझे अराउंड 4000 रुपीज़ की जैकेट पड़ी थी। तो काफ़ी अच्छी है, मैंने उसे बहुत पसंद किया, बहुत अच्छे से वो पहनते हैं पूरे विंटर्स। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में।